हेलो एवरीवन। अगर आप सालों पुराने कफ, खांसी, साइनस, दमा या बुखार से परेशान हैं तो उसके लिए इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए आपने 1/4 चम्मच के आसपास या 1 चम्मच यहाँ पर सूखा अदरक का पाउडर लेना है। आप चाहें तो अदरक का रस भी ले सकते हैं। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर आपने यहाँ पर इस्तेमाल करना है और चुटकी भर यहाँ पर आपने हल्दी लेनी है। इन तीनों चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स करने के साथ साथ इसमें डालना है आपने थोड़ा सा शहद। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कीजिएगा और दिन में 2 बार आपने लेना है। एक बार सुबह खाली पेट, एक बार रात को सोने से पहले। और रात को सोने से पहले जब आप इसको लेंगे तो इसे लेने के लगभग 20 से 25 मिनट के बाद गुनगुना पानी ज़रूर पीजिएगा। ऐसा करने से मात्र 3 दिन में आपको काफ़ी लाभ होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी के साथ में। थैंक यू सो मच।